Within, here we go, but somehow I'm caught in the middle. गाइस ये है क्या है, असगर वाला हाउस है, इसके अंदर चलते हैं। देखो अब आपको दिखाता हूँ मैं। तो यहाँ पे तो अभी कुछ नहीं है, ठीक आगे चलते हैं। Should I work against the flow, a drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above our chest. ये यहाँ पे देखो, ये क्या है, ग्रीन एनाकोंडा है ना, और इसमें देखो ये खतरनाक वाला दिख रहे हैं, ग्रीन एनाकोंडा। यहाँ पे ये लिखा निवास स्थान है और रेंज साउथ अमेरिका एंड अमेज़न के, अमेज़न से यहाँ पे लाया गया है। ये अपना नाग है जो अपना यहाँ पे पाया जाता है। यहाँ पे जो हमारा भारत में पाने जाने वाला है ना, वो अजगर है यहाँ पे, और ये इसका बोर्ड लगा हुआ है पूरा, देख लीजिएगा आगे। और ये भी वो ग्रीन एनाकोंडा ही है। Looking up, life moves in ways that keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. Still mine. तो देखो ये क्या, उसे इसने कुछ खा रखा है, इसने कुछ खा रखा है। देखो पेट इसका अंदर से कुछ भूखा मारा है, निकल रखा है, इसने कुछ निकल रखा है। देखना उसका पेट देखना अभी। अरे यार अभी देखो, अभी हिला था, झटके ले रहा था। Swimming in this deep, deep blue. Embrace our wondrous sea. Diving in to ये भी गाइस अजगर ही है। इसमें देखो वो देखो कैसा दिख रहा है ये यहाँ पे, ये सबसे बड़ा है यहाँ पे, कितना बड़ा है वाह। तो इससे इधर तो और नहीं है, वो देखो ये देखो। A few moments later. भाई जब नेक्स्ट वाला देखते हैं, कुछ अच्छा दिखे तो आपको जरूर मिलूंगा। गाइस यहाँ पे देखो, ये वाइट टाइगर जो है वो सोया हुआ है अभी। देखो दिख रहा होगा, दिख रहा होगा, शायद नहीं दिख रहा होगा। ये देखो वो तो होटल लटका है डायरी को। गाइस यहाँ पे ये देखो, जो शावी होता है ना वो कांटे वाला,
ये वाले यहाँ पे सोए हुए देखो अभी, ये और यहाँ पे ये जो फॉक्स है, फॉक्स नहीं है शायद, शियार बोलते हैं इसको, जैकल बोल रखा है इसमें तो, जैकल। ये देखो गाइस, वो वहाँ पे देखो बियर सोया हुआ है अभी, दिख रहा होगा, नहीं दिखा होता तो सॉरी गाइस। यहाँ पे इसको बहुत स्पॉटेड डियर वो है अभी, उसका देखो माँ है अभी, उसके बच्चा जो दूध पी रहा है शायद, नहीं पीछे खड़ा है अभी। तो इसमें क्वालिटी पूरी नहीं आ रही थी, फोकस नहीं हो रहा है। और आगे देखो यहाँ पे भी डियर बहुत है। और ये देखो भाई, ये कितने सारे ये देखो इसका है बच्चा, देखो ये बच्चा खड़ा है, एक वाइट डाई का है। वो भैया देख ले, भैया गाइस ये पिलर रोजड़ा हमारा उधर कैदों में रहता है, आपने अक्सर देखा ही होगा इधर तो। और ये किधर गया अभी? वो अंदर चला गया है, वो काला रोजड़ा। गाइस यहाँ पे ये हमारा है अभी, वैसे तो यहाँ पे वैसा कुछ देखने नहीं मिले, वैसे रोजड़ा है, इसको क्या बोलते हैं, नीलगाय सॉरी। एक वो रहा, आप देख सकते हो वो नीलगाय काली वाली। और वो इधर सब इस है, इनको हमारी भाषा में रोजड़ा बोलते हैं, रोजड़ा। ओए छरे इधर देख रहे हैं गाइस, हमको यहाँ पे पैंथर दिख चुका है, देखो वो भी सोया हुआ है यहाँ पे, सब साले खा के सोए हुए हैं यहाँ पे। अरे हाँ वो डीबरा तो वो हमें गाइस यहाँ पे लोयन है, ये देखो तो भूखा मरते मर रहा है। एक बार दहाड़ के दिखा दे, ये तो भूखा मरते मर रही हो, मीट दे पानी की कर रहा गुरु कर रहा ना आवाज आ रही है। मैं ये आना भूल लाके तालाब को कैसे करे हाँ कला मिलती है जो उन्होंने सेटिंग कर बच्चे साफ करे। ये जुला अरे भूल यहाँ पे ये लोयन है अगर इनको तो कर सब ने खा कर ए इतने बार भूल और वहाँ पे पेंथर था। लाला बढ़ रही है उल्टा एरिया है। अब देखो दिखे तो बोलो फल ले यहाँ पे भी ये देखो सोया हुआ। अरे यार इसमें थोड़ा मारे जूम कर देखना है, अच्छा कर जूम कर देखना अभी दिखा दिख जाएगा अभी। अरे काला हांड कहाँ है ये? अरे वो तो रे ये अभी सोया हुआ है अभी खा पी के सोया है। वो भी भूखा है इसलिए देखो बेचारा गेट के ठोक रहा था अभी। पूरा गिला गिला हाथ डाल देगा अच्छा गाइस यहाँ यहाँ पे देखो ये क्रोकोडाइल है। आखिर गेरी ये के आपने खावे की ने जाके आपने तो ये यहाँ पे क्रोकोडाइल, इनका ये मगरमच्छ नहीं है, मगरमच्छ नहीं है, मगरमच्छ ही करे ये क्रोकोडाइल तिका मुंडा का लगा हुआ है। ना ये देखो मुंडा ये देखो का मगरमच्छ देखो मुंडा नहीं आवे। हाँ क्रोकोडाइल है। ओए पर वो ले लियो अरे कालो मगरमच्छ साव की सावेरी ये देखो गाइस ये रुंगड़ा पड़ा देख ये मगरमच्छ है, वो पहले वाला था वो क्रोकोडाइल था। और यहाँ पे और होने चाहिए शायद, ये एक ही है क्या? वो रहा एक, ये इधर ये टार्टल है
फिर से कैच मतलब कछुआ। और क्या है यहाँ पे? नहीं है, महीने नहीं है। अभी देखो यहाँ पे अपने को है भी क्या चीज़ है? नहीं ये भी मार्च मगरमच्छ है, ये भी मगरमच्छ है। एक गाइस 1 मिनट को ना, ये वो वाला अलग है। नहीं अलग है, ये अलग है, अलग चीज है ये। किधर गया यार वो? ये दिख रही है ये। चलो गाइस यहाँ पे इसमें लुट्रा लिख रखा है। ये देखो नोड़े चलो कमाल यहाँ पे ये भी मगरमच्छ। वो देखो पानी में से। हाँ वो देखो पानी में, देखो पानी में नहीं पड़ रहा है। हाँ वो वाली मगरमच्छ है ये भी। हाँ सोया हुआ है यहाँ बिल्कुल। ये मर गया क्या है? गाइस यहाँ पे भी वो शाऊ भी है। ये देखो इसको कांटा कैसे हिला रहा है, देखो ये। वाह बोर्ड लगा। हमारे साथ जो थे वो आगे चले गए, हम भी निकल रहे हैं यहाँ से। काफ़ी खतरनाक है। गाइस यहाँ पे बीच में ये नदी जो मतलब झील की तरह ही कुछ है। वाह कहाँ जाओ? बड़ा टिकट लेना, मैं जाऊँ घूमा नहीं। काफी खतरनाक दिख रहा है यहाँ पे। वीडियो में देखना यार। चाय पीने की बना के गाइस यहाँ पे कितनी साफ सफाई और कितना अच्छा जो माहौल है वो है। देखो काफ़ी शांति भी है यहाँ पे, काफ़ी ब्यूटीफुल जगह है ये। देखो इधर भी आपको दिखा देता हूँ, काफ़ी अच्छी जगह है ये। फ्लावर है देखो, ग्रीन काफ़ी भाई। यहाँ पे देखो बोटिंग कितनी अच्छी हो रही है, काफ़ी अच्छी जगह है यहाँ पे। वो वहाँ पे देखो रुक गई है शायद।
गाइस यहाँ पे देखो काफ़ी अच्छी अच्छी बिल्डिंगें भी है। ये देखो वोटिंग चल रही है। मुझे ये नज़ारा बहुत ब्यूटीफुल लगता है, ये वाला। यहाँ पे पूरा ट्रैप है वो। ये राउंड करने होना चाहिए। ये क्या चीज़ है? ये भूंगड़ा हरी को हाउ हाउ ब्यूटीफुल। A few moments later. दिया था गाइस ट्रैफिक खुल चुका है। अब ट्रैफिक खुल चुका है, पूरा खुल गया, गाड़ी जा रही है। शिट अभी ये तो अभी ठोक देता इसको। ये तो कुछ काफ़ी लंबी लाइन लग गई है। अभी ट्रैफिक में फंस चुके हैं बहुत बुरी तरह से। लगभग आधा घंटा हो गया। कभी आप चला के जाओगे, ये चला के जाएगा ना, बंदा आगे नहीं जाने देगा, बोलेगा एक कौन है ड्राइवर। अरे यार बहुत बुरी तरह फंस चुके हैं अभी। गाइस धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए ट्रैफिक में तो अब टाइम लगने वाला है, बहुत टाइम लगने वाला है। रे बाजूला उतरो जान 2000 years later. अरे